मेरा नाम विशाल है। ये मेरे दादी जी हैं। इन्हें सांस की दिक्कत थी। हम चिंतपूर्णी वाली साइड से आए हैं। डॉक्टर हरजीत सिंह ने बोला था इन्हें यहाँ 2-3 दिन दाखिल करवाओ। उन्होंने इनके चेकअप वगैरह किए और अब ये ठीक है। अब ये चल फिर सकते हैं ढंग से। अगर किसी को कोई दिक्कत परेशानी हो तो यहाँ जरूर आएँ, चेक करवाएँ। मैं डॉक्टर हरजीत सिंह का बहुत बहुत शुक्रगुजार हाँ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਦਾਦੀ ਨੂੰ ਘਰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੇ ਹਾਂ। ਇੱਥੇ ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ बढ़िया लेडी डॉक्टर भी हैं। अगर किसी को कोई भी दिक्कत परेशानी हो तो ज़रूर आके चेक करवाएं।